बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम डॉक्टर असर जैदी साहब, प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी, मोहतरम असातिज़ाए कराम, मेरा मुस्तकबिल, मेरी पोस्टेरिटी, माय न्यू जनरेशन, आई एम सो ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू for having invited me at one of the first lectures to be delivered in a law school which by its name is very distinguished, Hazrat Allama Iqbal Law College. What a great man he was. Undoubtedly he is one of the persons who contributed immensely towards the creation of this country. He was the dreamer who in the first thought about that the Muslims of this land, Muslims of subcontinent, they require a country of their own. And with the great effort, the endeavors which are distinguishable and very prominent in the history of the world, that Qaid-e-Azam played so well that Pakistan has been made. This is the blessing of Allah Almighty. Pak Parvardhikar ka tohfa hai. I always say that we have got Pakistan not as a bounty. It's not a gift to us. Pakistan has been created after a lot of sacrifice. There is a struggle behind it. You must have read quite a lot of books about the struggle of Pakistan, the creation of Pakistan, the dream of Hazrat Allama Iqbal, the efforts which Qaid-e-Azam made to create this country. But my dear gentlemen, at the same time, do never forget about the sacrifices which the Muslims of India at that time have conferred. The entire families were killed on their way back. Only coming one was a young girl called Kaniz Fatima. She happened to be my grandfather's guest because her entire family had been murdered while they were on their way to Pakistan. She lived at my dada's house and I used to call her, all of us used to call her Phuphi Kaniz, Phuphi Kiji, pyar se. And she had written a book. I would request you to please kindly just have a look at the book. It's the personal experience of a young lady of 16 to 17 years of age who had come all the way with her full family from Kashmir. But on the way, the entire family, the men and other women, including her father and mother, they were slaughtered. This is the price what people have paid for the creation of this very sacred country. And I must say that unfortunately, we have not been able to deliver. I speak for my generation, all those who are born immediately pre or post partition, that we have not been able to deliver what the demand of our posterity, our new generation, which is the hope of Pakistan, should have been. I have a long attachment to this institution. And if I say that my attachment goes back to 1962, I believe that I would not be making some exaggeration. Why? In 1962, my father, who was a very prominent Shararti, Tareen student of this college, he brought me along on a sports day, and that was the Oval. What a dignified atmosphere it was. What a beautiful ambiance. So cleanly decorated, so beautifully decorated the Oval ground was. And do you know who the chief guest was? The chief guest was renowned, very renowned judge of West Pakistan, Justice Rustam Kiani. Dr. Nazir Ahmad Saab, the father of
the students of this college, a known person who would be known to be the father, undoubtedly, this is no exaggeration, people will call him the Abbaji of this college. He loved his students so much. It's unbelievable that how much affection he had for his students and how much care he had for the students. He was also dressed in shalwar, churidar, I believe, pajama, and with a kurta. That is the day when my learned father told me, Putar ik din ethe aake padhna tu. This is the place where you have to. I am sorry that I did not qualify on merit. I have been very ordinary, very, I would say, not a high class student as far as the examination numbers point of view is concerned. Then my father again, he came to my rescue, and Ali ji, he brought me here for kinship. I remember Dr. Ajmal Saab was the principal, and Bau Muhammadin was the head clerk, who virtually was the principal or head or respect, such a respected person that everybody would love him. And he was the man who would decide and who would take the administrative decisions while sitting as a head clerk of the college. Principal to seldom would be coming out to meet, but I am sure that he belonged to this institution at Kent contributed a lot. मैं आपको एक बड़ी छोटी सी अर्ज करना चाहता हूँ इससे पहले कि मैं आगे चलूँ. मैंने उस्ताद की बड़ी कदर की. मैं आपके सामने ये खड़ा होके कोई शो ऑफ नहीं करना चाह रहा, लेकिन मैं उस्ताद को इतनी कदर की निगाह से देखता हूँ कि शायद उसका लोगों की तस्वीर. मेरा पैशन है और उस्ताद बनना भी मेरा एक बहुत बड़ा पैशन या शौक था. शायद अगर मैं वकालत में ना आता तो मैं कहीं पे टीचिंग करता होता. गो मैंने की टीचिंग, अली को भी शायद मैंने पढ़ाया है. अली, यू हैव बीन माय स्टूडेंट आई बिलीव. दैट्स बैरिस्टर माशाल्लाह इन हिज ओन राइट ही इज़ वन ऑफ द वेरी डिस्टिंग्विशेबल टीचर एज अ डीन ऑफ द लॉ स्कूल इन लम्स. मगर उस्ताद की कदर आप देखिए कि हमारे दीन में कितनी. कहा गया कि इस जो कैदी पकड़े जाएंगे किसी जंग में, वो बच्चों को पढ़ाएं तो उनकी सजा माफ. वेस्टर्न वर्ल्ड के हवाले से मैं आपको एक बहुत पुराना वाकया अर्ज करने लगा हूँ कि नेपोलियन ने जब मिलान को फतह किया तो उस वक्त उसने ये ऐलान भी किया कि जो कोई उस्ताद के घर पर पनाह लेगा उसको आम माफी. और आपको वो वक्त याद होगा कि नेपोलियन के दौर में कितनी बारबेरिक किस्म की सजाएं थीं और कितनी जंगी और किस तरह का दुनिया पे इस्तराब और ये हालात जो थे वो इतने को पुरसकून नहीं थे. लोगों को मौत के घाट उतारना को बहुत बड़ी बात नहीं थी. स्लॉटर कर दिया जाता था. कभी आपने वाटरलू की वॉर का सुना हो तो आपको पता है कि वो मॉन्ड्स बन गए, वे ढेर बन गए इतने लाशों के कि उनके ऊपर मट्टी से अब वो एक किस्म की पहाड़ी बनी हुई है. अगर आप कभी वाटरलू तशरीफ ले जाएं तो जाके देखें. उसने कहा कि उस्ताद की क्या कदर कीमत. इससे बढ़ के मैं आपसे अर्ज करूं कि जब क्वीन एलिजबेथ यहाँ तशरीफ लाई और उनको बर्न हॉल एबटाबाद में अयूब खान साहब सदर थे हमारे, उन्होंने कहा कि जी चल के तो वो देखते हैं आपको. मैं अपना एक एजुकेशन का बहुत आला मेयार का एक इंस्टीट्यूशन मुतारफ दिखाना चाहता हूँ. वो तशरीफ ले गए वहाँ पे और उनके साथ उनके हस्बैंड भी थे प्रिंस फिलिप्स. तो जब वो उस मेल मुलाकात से फारिग हुए तो अयूब साहब के साथ उनका आमना सामना हुआ तो उन्होंने कहा कि बड़ा अच्छा कॉलेज है, इमारत बड़ी अच्छी नहीं बनी थी उन दिनों में, और वेरी गुड एंड एवरी थिंग इज़ वेरी नाइस, बट आई एम लिटिल कंसर्न अबाउट वन थिंग. उन्होंने कहा यस व्हाट्स द कंसर्न, वी विल ट्राई टू मेक इट अप. कहने लगे कि मैंने जितने लोगों से इंटरेक्ट किया है, जितने लोगों से भी, ये बच्चों से, तो मैं उनसे पूछता रहा हूँ कि बेटा आप क्या बनोगे, या बेटी आप क्या बनोगे. बच्चे वो लड़कों का इंस्टीट्यूशन था, क्या बनोगे. तो सब ये कहते थे जी हम, कोई इंजीनियर कहता था, कोई कहता था मैं डॉक्टर बनूंगा या किसी और शोबे में चला जाऊँगा. मुझे किसी ने ये नहीं कहा कि मैं उस्ताद बनना चाहता. इसलिए मैं पाकिस्तान का फ्यूचर जो है वो नहीं देख रहा,
और अगर आप हिस्ट्री को जानते हैं तो दो किताबें मेरे कहने पे कभी ज़िंदगी में आपकी नज़र से गुजरें तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। एक H.W. वेल्स की किताब है शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, और एक लिटिल हिस्ट्री है बाय अ जर्मन ऑथर जो उसने खालिबन 35 दिन में या 40 दिन में लिखी थी, सिर्फ इसलिए कि वो किसी कोर्स का उस हिस्ट्री की किताब को एकेडमिक कोर्स का उन्होंने एक सिलेबस का पार्ट बना। लेकिन क्या खूबसूरत, क्या ऐसे उन चीज़ों में और उस्ताद के हवाले से ख़ास तौर पे। और आपको एक चीज़ और भी एज ए तालिब इल्म तारीख का ये पता होनी चाहिए कि जिन कौमों ने सबसे पहले बेटा नॉलेज हासिल कर लिया, एजुकेशन हासिल कर ली, वो दुनिया में तरक्की पजीर कौमें उठ के ऊपर। ये जो कुछ आज भी हम देख रहे हैं सारे का सारा, इसका जो इन्हसार है, इसकी जो बुनियाद है, इसकी जो फाउंडेशन है, ये सारे इल्म पे मुयस्सर। आपके कुरान में कितना बड़ा दर्स आपको दिया गया, कमांड है कि इल्म हासिल करो चाहे आपको चीन जाना पड़े। कौन देगा वो इल्म? एक काबिल उस्ताद, हाई मोरालिटी का टॉल, सबसे पहला आइडियल है वो बच्चे का, अपने माँ बाप के बाद जिससे वो इंटरेक्ट करता है 5 साल की उम्र में, उससे वो गेज करना शुरू कर देता है कि ये मेरा आइडियल है और इस उस्ताद ने मुझे क्या तरबियत दी। बेटा सिर्फ तालीम अकेली ज़िंदगी में आपको आगे नहीं बढ़ाती, तालीम के साथ तरबियत। और हमें वो दर्सगाहें पैदा करनी हैं, बनानी है और बनेगी, जिसमें तालीम और तरबियत दोनों मिलके एक अच्छे इंसान का और एक अच्छे सिटीज़न का वजूद। ये तो मेरी ज़मन सी बात थी। मैं अर्ज़ करूँ, चूँकि मुझे डॉक्टर साहब ने आज 2-3 टिप्स दिए, लिख के मैंने आज तक कभी तकलीफ नहीं की, वो मुझे आती नहीं उस तरह करने की। शायद 74 के बाद मैं इस हॉल में पहली दफ़ा दाखिल, लेकिन इस रोस्टम पे खड़े होके मैंने शायद कई तकरीरें की, कभी इधर खड़े होके, कभी उस साइड पे खड़े होके। वो जैसे हम पंजाबी की तकरीर करते थे तो कहते थे थड़े दे सज्जे पासे, यानी मीनिंग फोरम राइट साइड ऑफ द फोरम, एंड व्हेन वी यूज्ड टू बी फॉर द ऑपोजिशन दे कहते हैं वैरियां दे खब्बे पासे। सो दिस इज हाउ आई स्टार्टेड माई करियर एज ए स्टूडेंट, एंड देन एज डॉक्टर साहब सेड आई एम अ ब्रीफ लिटल, इट्स नॉट फॉर द पर्पसेस ऑफ माय एंग्रेडाइजिंग माय सेल्फ टू शो ऑफ, इट इज़ ओनली फॉर द पर्पसेस ऑफ गिविंग अ लेसन टू माय यंग चिल्ड्रन हु आर माय पोस्टेरिटी, हु आर माय फ्यूचर। बेटा कॉन्फिडेंस जो मुझे मिला, जो एतमाद मुझे दिया, वो मेरी दोनों इंस्टीट्यूशन अल्मा माटर, मेरा स्कूल कैथीड्रल स्कूल जहाँ पे हमारे साथ को एजुकेशन थी, और फिर गवर्नमेंट कॉलेज। इस गवर्नमेंट कॉलेज ने मुझे वो एतमाद दिया और मुझे ऐसे आला ज़र्फ और ऐसे आला मोरालिटी के मॉरल वैल्यूज़ के असातिज़ा से इंटरेक्ट करवाया कि यकीन मानिए वो आज तक हमारा मॉडल। मैं बहुत सारी चीज़ों में, बहुत सारी चीज़ों उनकी याददाश्त, उनकी मेमोरी से मैं आज भी मुस्तफीद होता। बहरहाल मैं आपको एक चीज़ दर्ज करूं, अब लॉ के हवाले से बात करते हैं कि ये कानून जो है क्या है। किसी ने शॉर्टेस्ट पॉसिबल डेफिनेशन अगर लॉ की देखनी हो, शॉर्टेस्ट पॉसिबल, बहुत सारे थेरिस्ट आए हैं, उन्होंने अपनी अपनी डेफिनेशन दी है, तो अगर मुख्तसर तरीन डेफिनेशन को आप सुनना चाहते हैं तो वो ये है कि कमांड ऑफ ए सुपीरियर टू एन इन्फीरियर, कमांड ऑफ ए सुपीरियर टू एन इन्फीरियर। अगर मैं ये सुपीरियर और इन्फीरियर की डिबेट में चला गया तो बहुत वक्त ले जाएगी, मैं उतना वक्त भी आपका ज़ाया करना चाहता, शमा खराशी इतनी नहीं मैं करना चाहता आपकी समा खराशी। लेकिन एक चीज़ मैं बताऊं कि ये जो लॉ है ये दुनिया के कायम होने से पहले आ गया था वजूद। आप हैरान होंगे ये कैसे पॉसिबल है कि दुनिया वजूद में नहीं आई और कानून पहले आ गए, और कानून की वायलेशन भी इस दुनिया के क्रिएट होने से पहले हो गई थी। किस तरह?
वो इस तरह के रब ताला ने इंसान को पैदा किया, और सबसे पहले जो कमांड वो यीशु की अपने कहा उन्होंने अपने जिन्नात से और अपने फरिश्तों से कि सजदा करो इस इंसान को, अबलीस ने इनकार कर दिया। सो पहला हुक्म और पहली सदा, और यही आगे चल के जब मैं अर्ज करूँगा क्रिमिनल लॉ और सिविल लॉ की भी जब वजाहत की जाएगी, अगर इतना टाइम मेरे पास मिला नहीं तो आपके क्वेश्चन आंसर में मैं अर्ज करूँगा, ये सारे का सारा बेस्ड अपॉन कमांड और उसकी वायलेशन। ये लॉ की बुनियाद है। क्या हुआ, सजा क्या मिली? सजा ये मिली कि अबलीस को अल्लाह ताला ने डिटेस्टेड डिक्लेयर कर दिया कि तुम निकल जाओ, बेदखल हो जाओ जन्नत से, और का अपना हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक कमांड दी, फिर कमांड आ गई कि इस दरख्त के नज़दीक ना जाना, और फिर अनफॉर्चुनेटली वायलेशन हुई कि वो उस दरख्त के नज़दीक है, और फिर क्या हुआ, वो कहते ना निकलना खुल से आदम का सुनते आए थे लेकिन बड़े बेहाबरू होके तेरी महफिल से हम निकले, तो फिर क्या सजा मिली आदम अलैहिस्सलाम को, कहा कि तुम अब इस दुनिया में नहीं, जाओ जाके तो ज़मीन पे अपना बसर। और आप देखें कि ज़मीन पे भी फिर क्या हुआ, जब पहला शख्स, पहला मर्द और पहली औरत जब इस दुनिया पे आके बसे हैं, गिराए गए, फेंके गए, ट्रांसमिट किए गए, जो आप उसको लफ्ज़ इस्तेमाल करें, फिर एक वायलेशन होगा। क्यों और किस तरह की वायलेशन? हबील ने अपने भाई कबील को मर्डर कर दिया। क्यों किया? एक जेलिसी की बुनियाद, और वो फिर वायलेशन थी और फिर उसकी जजा। तो बेटा ये जो बुनियाद है हमारे, और ख़ास तौर पे इंसान की जो कि अशरफुल मखलूकात है, अल्लाह ताला ने अगर दुनिया में सबसे बड़ी को गिफ्ट दी है तो वो ज़िंदगी, सबसे बड़ी, इससे बड़ा तोहफा आप देख लीजिए, कुरा अर्ज़ को देख लीजिए, कितने प्लैनेट्स हैं, कितने मून्स हैं, कितने सन्स हैं, क्या ब्लैक होल्स हैं, आप दुनिया और इस कायनात को, उसको आप अभी तक जज नहीं कर सके कि उसकी वसत क्या, मगर ये दुनिया एक टाइनी सा प्लैनेट है, इतना सा। आप तकरीबन 24 घंटे में ऑल ओवर द वर्ल्ड आप चक्कर लगा के वापस उसी जगह आ जाते हैं, गोल है, बैजा है, छोड़ दीजिए, लेकिन सब निज़ाम जो है ये अल्लाह ताला की कुदरत, और इंसान को जो उसने पैदा किया है तो वो सबसे बड़ी चीज़ इस कायनात पे, कायनात नहीं इस दुनिया पे जो गिफ्ट है वो है आपकी ज़िंदगी। अगर ज़िंदगी ना होती तो ये भी किसी और प्लेनेट की तरह बैरन होता, बे जिंदा होता, सुनसान होता, वहाँ पे कोई आदमी कदम भी ना रख सकता। लेकिन साथ एक और चीज़ भी आपको दी, आपको ये एक थिंकिंग माइंड भी दी, ये वो फैकल्टी है जिसे अप्लाई करके आदमी अपने ज़िंदगी गुजारने के अतवार और उसलूब जो हैं उनको वो वजह करता। यानी आपको कोई ख़तरा महसूस हो आप डक कर जाते, आपको किसी जगह पे कोई तकलीफ़ पहुंचने वाली हो आप वहाँ से चले जाते, आपको कोई भूख लगे या प्यास लगे तो आप अपने लिए खाना इकट्ठे करते। कहाँ से करते, कहाँ से किया होगा आदम अलैहिस्सलाम और माई हवा ने या उनकी आने वाली नस्ल ने, जब ज़िंदगी में ये सब चीज़ें नहीं मुयसर थी, हम जिन्हें हम आज एक मॉडर्न लाइफ कहते हैं, तो वो अपनी ज़िंदगी में को अनाज इकट्ठा करते होंगे, को खाने की चीज़ें ताकि सस्टेन कर सके, अपनी बॉडी को सर्दी गर्मी से बचाने के लिए वो पत्तों का इस्तेमाल करते होंगे, जो भी चीज़ें उस वक्त मुयसर होगी, या ट्रंक्स थे वो किसी दरख्त के, उसमें अपनी ज़िंदगी गुजारते होंगे। अब मैं ये जो अर्ज़ करने लगा हूँ ये इसकी मैं पहले तबीर बाँधी, ये क्या है सब कुछ, ये सब कुछ जो है ये एक मेंटल फैकल्टी है, और लाइफ इतनी वैल्यूबल है कि अल्लाह ताला ने आपको ये विजन और ये विजडम दी है कि आपने इस लाइफ को कैसे प्रोटेक्ट करें। बीमारी में चलिए दुआ ले ली, और किसी तकलीफ में आपको कुछ चीज़ें जो नेचर ने प्रोवाइड की थी उन्हीं को आपने हासिल कर, लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम उस वक्त आया जब ये सोशल लाइफ आपकी बढ़ने लगी, सोसाइटी बढ़ी, लोगों का इंटरेक्शन बढ़ा, ज़रूरियात बढ़ी, हर आदमी हर चीज़ का खुद कफील या मास्टर नहीं हो सकता था, तो सबसे पहले फिर उन्होंने अपने रूल्स टू लिव जो है वो उन्होंने तरतीब दी, रूल्स टू लाइफ
और जब रूल्स टू लाइफ को तरतीब दिया तो सबसे पहला राइट जो क्रिएट हुआ दुनिया में वो राइट टू लाइफ था, जिसे आज भी हम कहते हैं राइट टू लाइफ। और आपके जितने फंडामेंटल राइट्स दुनिया ओवर ले लिया आप, अगर वो राइट बिल जो पेश हुआ था 1221 में 1211 में, आप उसे राइट टू बिल्स या मैग्ना कार्टा जिसे कहा जाता है उसको देख के, क्या था? राइट टू लाइफ, राइट टू पर्सन इज द मोस्ट प्रिमोर्डियल राइट, दैट इज द फाउंडेशनल राइट ऑफ एवरीथिंग। और इस राइट को बेटा प्रोटेक्ट करने के लिए लॉ बना, ये राइट टू प्रॉप राइट टू लाइफ था। फिर जो चीजें आपने अपने लिए इस राइट लाइफ को सस्टेन करने के लिए एक्वायर की, अपनी कोशिश से कोई दरख्त काट के लाए होंगे, कहीं से मछली पकड़ के लाए होंगे, कहीं से आपने कोई फ्रूट इकट्ठा किया होगा कि जी मैं किसी वक्त अगर नई और चीज़ बन पा रही तो ये मैं स्टोरेज अपने लिए करूं, रहने के लिए आपने कोई जगह पदरी शदरी की होगी, किसी दरख्त को आपने साफ सुथरा किया होगा, कहीं मचान बनाई होगी, तो ये था राइट टू प्रॉपर्टी। ये प्रॉपर्टी आपने एक्वायर की, ये दूसरा प्रिमोर्डियल राइट पर। लेकिन जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि राइट टू लाइफ या राइट टू पर्सन की इंफ्रिंजमेंट तो हबील और कबील से होगी शुरू, और इसी तरह ये जो इंफ्रिंजमेंट थी ये सोशल लाइफ जब बढ़ी, सोसाइटी क्रिएट होती चली गई, तो उसमें भी ये जो एक प्रॉब्लम थी ये आनी। इस तरह से फिर लोगों ने बैठ के मशावरत से कहा कि हम इसका राइट जो है वो ये एक्सेप्ट करते हैं, मानते हैं कि ये राइट कन्फर्ड है इस आदमी, लेकिन वो राइट कैसे इसका ऑब्जर्व किया जाएगा या कैसे उसको तकमील दी जाएगी उसके साथ कॉरस्पॉन्डिंगली। उसी वक्त माय डियर फ्रेंड्स अ ड्यूटी केम इनटू बी, देर इज अ राइट, देर इज अ ड्यूटी, एंड ऑल दिस हैज बीन क्रिएटेड बाय अ सोसाइटी जस्ट टू लिव इन एन ऑर्डरली फॉर्म, अ पीसफुल मैनर, that there should be no infringement of right to life and right to property. Everybody must feel secure. That is how the rights have come to into being. I'm sorry for repeating it again, but I wanted to emphasize this, that these are the foundation, primordial, these are the very basic things on which the entire superstructure, everything relating to our latest modern life, even relating to everything that is bent upon, founded upon that. Therefore, being aware that time is short, when this all started developing, the first thing what we did was to make laws. And for that purpose, the entire people could not be involved in the law-making process. So therefore, we created a representative body which is called the legislature, meant to create the laws for the people of the country with the object that there should be some discipline, because there is no life without discipline, no life without rights and duties. That is how for the first time the constitution processes came around the world. That is the foundational law in which the rights of the citizens, the rights have to be secured. Obviously, for the purposes of running a state, then there was an executive. This is the second pillar. And third, and above all, a neutral, I must emphasize, an upright, a daring, a courageous, an independent, absolutely honest judiciary was, or it came into being. I remember here, this is Thurgood Marshall, a black judge, ever black judge perhaps. I don't know whether somebody else has also become a judge over there, Supreme Court. Otherwise, Thurgood Marshall was one of the first black judges. I'll explain it to you in little detail what I want to convey further. What he said, please listen to this. How important the judiciary and how important the law is. Thurgood Marshall said, one of the scourge means curse, ye jo aafat ya curse hota hai na, kehta one of the scourge
which the heavens can inflict upon a sinning society. I repeat it again. The scourge which the heavens can inflict upon a sinning society is a compromised judiciary, a corrupt judiciary, an impartial judiciary. This is the importance. आप अपने मजहब दीन से देख लें, हजरत करमुल्ला वजू से जब पूछा गया कि आप क्या समझते हैं माशरे की एग्जिस्टेंस के बारे में, आपने क्या फरमाया? आपने कहा कुफर का माशरा वो एग्जिस्ट कर सकता है बेइंसाफी और जुल्म करने। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बेइंतहा तबाही हुई, गो ब्रिटेन सक्सीडेड, अल्टीमेटली यूके सक्सीडेड द वॉर, लेकिन बहुत डैमेज हो गया, बेशुमार आगे लग गई, लोग भूखे मरने शुरू हो गए। आज तो चीनी 70-80 रुपए हो गई है ना, तो ज़रा गमट शमट भी हिल जाती है। उस ज़माने में वो कॉन्शियस लोग थे, चीनी नहीं मिल रही थी तो लाइनों में लगने होते थे लोग, कि जी वो लोग जिनको चीनी की अशद ज़रूरी है वो वॉलंटियर करके सिर्फ खड़े होते थे उस लाइन में, बाकी लोग वो लेते थे नहीं, चीनी नहीं लेते थे। ये मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट चीज़ रेफ़र कर रहा हूँ कि एक ऐसा मुआशरा जिसमें लोगों के को एक दूसरे से मोहब्बत हो, अपनी ज़रूरत पूरी वो सिर्फ तवे के लिए ना कर रहे हो। लेकिन जो असल में आपसे अर्ज करना चाह रहा था वो चर्चिल का एक रिमार्क है, इसी वर्ल्ड वॉर और इसी रिसेशन जिसकी मैंने आपको मिसाल दी है चीनी से। तो चर्चिल से किसी ने पूछा कि जनाब ये बताइए कि ये ब्रिटेन जो है ये अब सस्टेन कर सकेगा कि नहीं कर सकेगा। डॉक्टर साहब, डू यू रिमेंबर व्हाट ही सेड? He said, "Are the courts in Britain working?" Okay, yes. वाकई होगा। जिस मुआशरे में, जिस कौम में, जिस तरह मैंने आपसे अर्ज किया है कि एक मजबूत आला किरदार, ऑनेस्ट, अनबायस्ड और इम्पार्शियल जुडिशरी अदा कर सकती है, वो और कोई इदारा नहीं करती। और ये सारे का सारा प्रोसेस कंटेंटेड है, ये इंटरकनेक्टेड है। कहाँ से शुरू होता है ये? ये वो दौर नहीं है अमेरिका में जहाँ पे के वॉरियर्स जो हैं वो भी अपनी इन्हीं रीजंस की बुनियाद पे अल्टीमेटली जुडिशरी में आए और एज ए सुप्रीम कोर्ट जजेस बने। यहाँ पे हमें एक प्रोसेस के तहत गुजरना पड़ता है। क्यों? इसलिए आपकी मैं कुछ शकील बातें करना नहीं चाहता, लेकिन मैं फिर भी आपको अर्ज करूँ एज ए लॉ स्टूडेंट्स, आप लोग जरा ध्यान में रखिएगा कि वी आर अ कॉमन लॉ कंट्री। कॉमन लॉ क्या है? एक लंबी बहस है, सारा दिन उस पर मैं कोई बात करता रहूं तो शायद वो सेर हासिल ना हो। वो ये है कि जी आपने अपने कस्टम्स को, जो कि कल्चर आपका, जिस कल्चर में आप रहते हैं उनमें कुछ नॉर्म्स डेवलप कर लिए। वो जो नॉर्म्स है ना, वो उस वक़्त का राइज कानून था और उसकी वायलेशन जो है वो फिर अदालतों के ज़रिए या उन लोगों के ज़रिए जो कि वाइज और बड़े लोग थे, टॉल पीपल इन दी सोसाइटी, उनके सामने वो मामला और आपका जो तनाज़ा है वो पेश किया जाता। वहाँ पे फिर ये ट्रेडिशन सारी इकट्ठी करनी, क्योंकि ट्रेडिशन से मुराद ये है कि पहला को केस वो दूसरे केस पे आपकी प्रेसिडेंट बनेगा, फिर तीसरे केस पे और ये डेवलपमेंट होगी। लिखा पढ़ा कुछ नहीं था, लॉ वॉज नॉट इन रिटन फॉर्म। इवन द ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन टूडे इज नॉट इन रिटन फॉर्म, इट्स ऑल देयर इन प्रैक्टिकल एंड एवरीथिंग गोज बैक टू the genesis, and that is what we call is the common law. So we developed the common law, we became a part of, after our independence we became a part of the common law country, but with something happening good, and that was, unlike England, English people, they have given us two things. Otherwise they were, I would say very frankly, without any hesitation, I would not use any stern words for it, but they have misused their power and authority as far as the subcontinent is concerned. They took away everything, the valuable over here, but one thing good they did was they gave a good legal system to us. That is then based upon legislative instruments. For example, I also today, whenever I need to look at some law to resolve a problem, I come across
The laws which were made in 1980s. Some of you might have been remembering that our law of evidence, जो कि बुनियाद है हर किसी मुकदमे के तफसीए की, चाहे वो सिविल लॉ हो चाहे वो क्रिमिनल लॉ हो, कानून शहादत जो है ये सबसे बड़ी बुनियाद है। शहादत की बुनियाद पर ही आपने किसी का फैसला करना ना हक में, इल्हाम तो नहीं हो रहा जज साहब को, जज साहब को कोई ख्वाब भी नहीं आ रहा, जज साहब की कोई ऐसी इंट्यूशन भी नहीं, उन्होंने तो रिकॉर्ड पे देखना है कि कानून के मुताबिक ये मुकदमा साबित हुआ है या कानून के मुताबिक ये मुकदमा साबित नहीं हुआ। तो ये है मेरे अजीज़ मेरे दोस्तों जिसे हम कानून शहादत कहते हैं, और बुनियादी ये कानून है। हमारे दीन में बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स हैं, बेइंतहा स्ट्रिक्ट रूल्स हैं। क्या? यानी कि चोरी करता पकड़ा जाए हाथ काट, आंख के बदले आंख, हाथ के बदले हाथ, जान के बदले जान। लेकिन जब उनकी साबित करने की बात आती है ना, तो इस मोस्ट इम्पॉर्टेंट दैट यू शुड प्रूव योर केस विदाउट एनी डाउट, बेनिफिट ऑफ डाउट हैज टू गो टू द क्रिमिनल। तो हमारे यहाँ पे क्या हुआ है, जो बुनियादी तौर पे दो तीन चीज़ें मैं अर्ज करूँगा जो हमारे यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली हुआ हुई, कि हमने अपने लॉज को अपडेट नहीं किया। आप लोगों में से अगर कोई पढ़ रहा है आज, तो आपको कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पता है जो बुनियाद है हर सिविल मैटर की तकरीबन, जो लॉ स्टूडेंट्स यहाँ बैठे हैं आपको पता है किस साल का बेटा, 1908 का। आपको पता है कि जो सिविल प्रोसीजर जिसे तमाम सिविल के मुकदमात का हल होना है वो किस साल का है, वो भी 1908 का। आपको पता है कि कानून शहादत ऑर्डर जिसकी बुनियाद पे कुछ साबित होना है या नहीं साबित होना, वो 1884 का है। बहुत कोशिश की, बे इंतहा मिनते तरले कमांड ऑर्डर्स, क्या कुछ नहीं हम करते रहे कोशिश, लॉ एंड जस्टिस कमीशन क्रिएट किया कि यार इन लॉज को अपडेट कर दो, क्योंकि किसकी जिम्मेदारी है ये आपकी तीन पिलर्स हैं स्टेट के, डॉक्टर साहब तीन पिलर स्टेट, लेजिस्लेचर जो है वो एक डेमोक्रेसी में, एक रिपब्लिक में वो क्रिएट होती है बाय द फ्री विल ऑफ द पीपल। आप वोट देते हैं, अपने नुमाइंदे चूज करते हैं, और यार आप उनको अपने नुमाइंदे चूज इसलिए नहीं करते कि वो आपके मोहल्ले की मोड़ियाँ या आपके नलके और आपकी और जरूरियात पूरी करेंगे, दैट इज़ नॉट देयर प्राइमरी ड्यूटी। ये एक उनकी मोहब्बत है कि जी वो अपने वसायल से या जो भी स्टेट के अलाउड वसायल हैं उनमें से आपकी वेलफेयर के काम कर दें, अदरवाइज जो उनका पैरामाउंट जो काम है, उनकी जो पैरामाउंट ड्यूटी है वो लॉ मेकिंग है, उसके अलावा कोई लॉ नहीं बना सकता। और दूसरी बात ये कि उसी लॉ मेकिंग बॉडी से ओरिजिनेट होता है आपकी एग्जेक्टिव, क्या एग्जेक्टिव, जो रूल चलाती है, जो मुल्क के कार्यहाय जो काम है उनको चलाती। दिस इज द सेकंड इंपॉर्टेंट लिंब ऑफ द स्टेट विच वी कॉल द सेकंड पिलर ऑफ द स्टेट। अब आ गया जी एक और पिलर ऑफ द स्टेट, ये है आपकी जुडिशरी, आर्बिटर है आपका, गैर जानबदार, तकड़ा, सुच्चा, सच्चा, साफ, कि जिसने जहां नाइंसाफी देखी वहां पे उसने इंटरफेयर किया। आज की बात नहीं मैं कर रहा, ये 1803 की बात है जब लॉर्ड मार्शल ने, एक और मार्शल था जॉन मार्शल उसका नाम था, उसने एक केस अनाउंस किया, और वो केस का अनवान है मार्बरी वर्सेस मेडिसिन, ये दवाई वाली मेडिसिन नहीं है, MADISON मेडिसिन होगा। उसने क्या रूल किया, उसने कहा जी आज के बाद अदलिया के पास लेजिस्लेटिव एक्ट्स को भी एग्जामिन करने की अथॉरिटी होगी, क्योंकि इससे बड़ा तो इदारा कोई नहीं है जिसने इंसाफ करना है, कोई और आपके पास फोरम ही नहीं है। तो लेजिस्लेचर अगर एक्सीड कर जाती है, वो भी तो गलत ही कर सकते हैं ना, तो उनके ऊपर भी कोई बैठने वाला इदारा हो जो उसको एग्जामिन करे। मैं आम राइट्स की बात नहीं कर रहा, मैं लेजिस्लेटिव सुप्रीमेसी या प्राइमरी ऑब्जेक्ट ऑफ द जो हमारी पार्लियामेंट है उसके इख्तियारात पे भी आप गौर कीजिए कि अदलिया को उसका सरबराह, या अदलिया का सरबराह तो ही मैं कह सकता, उसका आर्बिटर उन्होंने बना दिया। बड़ा अजीब सा फैसला था,
उस वक्त थॉमसन वॉज द प्रेजिडेंट ऑफ अमेरिका, तो किसी ने जाके थॉमसन को कहा कि वुड यू बी एबल टू इम्प्लीमेंट दिस जजमेंट, थॉमसन ने कहा कि नो, मार्शल विल गेट इट, मार्शल विल गेट दिस जजमेंट इम्प्लीमेंटेड, आई एम नॉट गोइंग टू डू दैट। मार्शल के पास चले गए, मार्शल से पूछा, उसने कहा कि पीपल ऑफ अमेरिका दे आर एजुकेटेड लिटरेट पीपल, दे विल गेट द जजमेंट इम्प्लीमेंटेड। एक इसकी लंबी हिस्ट्री है, ये है वो पहला कॉन्सेप्ट ऑफ जुडिशियल रिव्यू जिसे आज हम देखते हैं अपने जो अदालतों में हमारे कार्रवाई है, किसी तरह तौर पे उसको हम जुडिशियल एक्टिविज्म भी कह देते हैं, कुछ जुडिशियल कंजर्वेटिज्म भी उसको बात कर रहे हैं। ये है मेरे बच्चों, मेरे दोस्तों, वो राइट जुडिशरी के पास, वो अथॉरिटी जो कि आपके हकूक को, ना सिर्फ आपकी ज़ाती राइट्स की इंफ्रिंजमेंट को, लॉ भी अगर ऐसा बन गया है जो आपके राइट्स को वायलेट करता है, इंफ्रिंज करता है, ख़ास तौर पे आपके जो फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइडेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके लिए यही एक आपके पास फोरम अवेलेबल है जहाँ पे जाके आप कोई दादरसी करवा सकते। कितना बड़ा फोरम है यार, लेकिन उसकी वही जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि कुछ उसके फंडामेंटल्स हैं जो थ्योगुड मार्शल ने नोट डाउन किए, या हज़रत अली करमुल्ला वजू का मैं आपसे अर्ज़ करूँ, क्या दानश्वर इंसान थे सहाबी। जब उन्होंने इक्तदार एज ए खलीफा संभाला तो गवर्नर अशर को एक ख़त लिखा, किसी वक्त भी आप उनकी बलागुल क्या है वो नज बलागत, उसमें कभी उस ख़त का जिक्र पड़े, या उनकी एक छोटी किताब है जिसका उनवान है द गवर्नर्स, उसमें पढ़े कि उन्होंने क्या लिखा था एक जज के, एक मुनसिफ को अपॉइंट करने के लिए, जो उन्होंने एक स्टैंडर्ड गवर्नर को कन्वे किया कि ऐसे जज आदमी को जज मुकर्रर करना, ऐसा आदमी हो आपका चीफ जस्टिस। मैं आपको मिसाल दूं इंडिपेंडेंस की कि एक दफ़ा पुराने वक्त में, इट इज़ इराक आई एम टॉकिंग अबाउट, इराक में कोई गवर्नर को अदालत ने किसी शहादत के लिए बुला ली, तो वो शहादत के लिए अदालत में खलीफा या जो साहब थे वो पेश हुए, तो जब वो वहाँ बैठे थे तो शहादत के बाद तो वो खलीफा को छोड़ने के लिए जज साहब बाहर तक तशरीफ लाए, तो खलीफा ने कहा कि मैं आपसे बड़ा मुतासिर हूँ, बावजूद ये कि मैं खलीफा या गवर्नर था तो आपने मुझे कोई ख़ास पजीराई नहीं दी और मेरे साथ बिल्कुल यकसा सलूक रखा। तो उन्होंने कहा जी मेरा फ़र्ज था, मैंने कोई नहीं नहीं फिर भी आपकी बड़ी कदर करता हूँ। उनका आप अंदर आइए ज़रा मेरे से, अंदर गए तो अंदर वो एक आपने वो देखा होगा कुछ छोटा सा तख्त पोश सा होता है जिस पे हकीम बैठ के नॉर्मली, या आपने हमारे बुज़ुर्ग भी वो लिखाई पढ़ाई करते हैं, वो खुल भी जाता था इस तरह करके, याद है आपको, पीछे गद्दी शद्दी भी रख के बैठे होते थे। उन्होंने वो अपनी गद्दी उठाई, उसके नीचे एक कोड़ा था, कोड़ा ये जो मारने वाला होता है जिससे आप कहते हैं कोड़े पैगा जी, इन्ने बड़े कोड़े पैगे, उन्होंने वो निकाल के कहा, उन्होंने कहा जी मैंने भी घर से सोच के ही आया था कि अगर आज आप अदालत में अगर आप गवर्नर का बिहेवियर करेंगे तो मैं भी आपको इतने कोड़ों की सजा इसी तक सुनूंगा। ये है वो अदलिया जिसकी हमें ज़रूरत है। आप लोग बहुत परेशान हैं मुझे अंदाज़ा है कि ये एक मुकदमा जो कि बच्चे ने किया था उसके दादा तक वो मुकदमा चलता रहा, इंसाफ ही नहीं मिला जी। मैंने खुद बेटा इसी फोरम पे, इसी गवर्नमेंट कॉलेज में लो ओल में खड़े होके एक तकरीर की थी जिसमें मैंने शायद उसी दिन एक मुकदमा किया था जिसका आगाज 1949 में हुआ था। क्या था तनाजा, क्या था, चार मिस्त्री थे, उन्होंने मिलके खराब का काम शुरू कर और सोचा ये कि जी इस खराब के काम को आगे बढ़ाएंगे, नहीं चल सके, पार्टनरशिप टूट गई। उन्होंने मुकदमा एक ने कर दिया रेंडिशन ऑफ अकाउंट्स का कि ये अकाउंट दे, क्योंकि ये चलाता था मोहम्मद दीन चला रहा था इसको, तो ये हमें पैसे दे, यू मस्ट कंपनसेट अस। वो मुकदमा चलता रहा, इट टुक ईयर्स एंड ईयर्स, एक मुंशी मिस्त्री फौत हो गया, दूसरा फौत हो गया, कोई चलते रहे, एंड आई डिसाइडेड दैट मैटर, आई ऑनेस्टली आई एम श्योर अबाउट इट, इट मस्ट बी 2016 एंड आई डिसाइडेड दैट केस। लेकिन मैं फिर वजह ढूंढता रहता हूँ, मैं ढूंढता रहा, अदालतों का भी कसूर और लोगों का भी कसूर, अनफॉर्चुनेटली बेटा ये हमारे माशरे का कसूर बन गया। मेरा बहुत ये इस बात पे, मैं ये अपने लिए लफ्ज़ या किसी के लिए भी इस्तेमाल नहीं करना चाहता कि मजाक बना दिया गया इस बात को,
मैंने जो एक दफा एक अर्ज की थी रहमत अली की, वो बाबा आप अपने जो लोग जिन गांव से बिलोंग करते हैं उनको ये यकीन पता होगा कि आपके इलाकों में एक बुजुर्ग होता है, आपका कुछ तनाजा हो ना छोटा मोटा, तो आप कहते चल के बाबे को रोक कर रहा है। बाबे का क्या नाम है? रहमत अली। बाबा बड़ा जय्यद आदमी है, बाबा बड़ा अपराइट आदमी है, बाबा किसी को सुनता नहीं, ज़रा कब्बा भी है, ठीक है जी, वो कोई फैसला भी गलत मलत कर देना तो आप कभी वहाँ से ये कह के नहीं उठते कि बाबा तू रद गए हैं, तू बेइंसाफ़ी कर देती, लोगों को एतबार है, एतमाद है, यकीन है, आज तो बेएतमादी की बीमारी पैदा हो गई है बेटा। बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती नहीं जो दिखाई देती हैं और जिस तरह से हम उनके बारे में कंडक्ट करते, तो वो बाबा रहमत अली जिसे मैंने प्यार से रहमता का एक किस्म की वासी की बात बन गई, वो वाकई एग्जिस्ट करता है और आज वो सब्स्टिट्यूट बन गई है जुडिशरी उस बाबे रहमते की, जो उसकी खसायल, जो उसमें ट्रेट्स, जो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स, जो मॉरल वैल्यूज उस बाबे में होनी चाहिए वो सारी की सारी आज आपकी जुडिशरी, ये होनी लाजम है। लेकिन उसके साथ साथ आप इनको इक्विप तो करें किससे? उस कानून से जो आज की रफ्तार के साथ जो है वो चल सके। आपका कानून शहादत ऑर्डर जो है वो बिल्कुल, मेरे बच्चों वो बिल्कुल ऑब्सोलीट हो गया है आज के वाइट कॉलर क्राइम को पकड़ने के लिए। आप एहतसाब का लॉ बना देते हैं, आप उसके कानून शहादत के कवानीन जो हैं वो आप नहीं ठीक फरमाते। आज भी हमारे एक चीफ जस्टिस साहब ने कुछ देर पहले बिल्कुल सही फैसला किया, उन्होंने कहा कि एक ऑडियो जो टेप है उसकी क्या वैल्यू होगी, कुछ 17 से 20 उन्होंने उसके स्टेप्स गिनवा दिए, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, फिर जाके ये किसी तरह प्रूव होगी। तो उसके लिए तो बेटा वक्त चाहिए, उसके लिए तो फिर आपको और बहुत से वसाइल चाहिए। आज दुनिया में तो वीडियो को पर से एडमिसिबल इन एविडेंस करके उसी की शहादत पे फैसला कर दिया जाता है, लेकिन हमने कानून में अपनी प्रोग्रेस नहीं की, तब्दीली नहीं लाई। कौन है रिस्पॉन्सिबल? मैं आपके लिए ये सवाल छोड़ के जाता। दूसरा मैं आपसे अर्ज करूं, आपको पता है कि पाकिस्तान में इस वक्त लिटिगेशन की तादाद क्या है? 10 लाख से कहीं बढ़ के केसेस, जब तक मैं वहां मौजूद था तो उस वक्त थे। जितने हमारे लोअर जुडिशरी के जजेस हैं पर जज तकरीबन 135 से 140 केसेस पर डे उसके हिस्से में आते हैं। अब आप गौर कीजिए, एक दिन में कितना टाइम, सुबह अगर वो 8 बजे बैठता है तो 2 बजे तक, और गालिबन ये कैलकुलेट करें तो 300 कुछ मिनट या 400 कुछ मिनट हो जाते हैं। 160 केसेस की फहरिस्त को, जिसमें शहादत के केसेस भी मौजूद हैं, जिसमें बहस के भी हैं, जिसमें मिसलिनियस भी हैं, आप गौर कीजिए कि वो जज साहब के पास फाइल है, वो फाइल उठाएंगे, उनका जो करिंदा है वो बाहर जाके आवाज़ लगा मोहम्मद दीन वर्सेस खैरदीन, ठीक, वो अंदर तशरीफ लाएंगे, वो फाइल को पढ़ेंगे जी पिछली कार्रवाई क्या हुई है, देखेंगे, देखने के बाद हाँ जी वकील साहब दसो ज़रा, बाय दैट टाइम 3 मिनट्स वुड हैव गॉन। और 160 केसेस को अपने इस वक्त पे आप तकसीम करें तो मैं आपसे अर्ज करूं कि 3 से 3.5 मिनट जो है पर केस मिलते हैं। क्या ये हमने एडिक्वेट लेवल ऑफ जुडिशरी क्रिएट की? दूसरा, द प्रोसेस ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ द जजेस, बेटा कितना फूल प्रूफ है ये? आज यहां पे नहीं, ये दुनिया में मसले आए हैं लेकिन हमने सीखा नहीं है। दुनिया से मसले ये आए कि एक मैं किताब पढ़ रहा हूं, आजकल ही मैं पढ़ रहा हूं लॉज स्ट्रेंजेस्ट केसेस। वहां पे जज साहब सो भी जाते थे, जज साहब बाजुका फोश किस्म की गुफ्तगू भी, इंग्लैंड की मैं बात कर रहा हूं 1800 कुछ में, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने कुछ नॉर्म्स क्रिएट किए, कुछ रूल्स क्रिएट किए, और उसके बाद आज माशाल्लाह, मैं उनके लिए माशाल्लाह कह रहा हूँ, मुझे लव्स सही नहीं, गुड इनफ फॉर देम, कि आज उन्होंने बड़ी डिसिप्लिन, बड़ी ऑर्गेनाइज्ड और बाकी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के मुकाबले में एक बेहतर जुडिशरी को इसी तरह उन्होंने तकमील और इसी तरह क्रिएट किया। आपका कानून हर जगह मेरा बेटा आपका काम आता है। मैं तो ये चाहता हूँ कि ये हमारी जो तालीम है कानून की, आप जो मेरी बच्चियाँ बैठी हैं यहाँ पे, आपको पता है कि शादी के बाद कितने मसाइल आते,
आपको अपने निकाह के हकूक से लेके अल्लाह ना करे कि तलाक तक नौबत पहुंचे, उसके बाद आपके नान नफके के मामलात, आपके बच्चों की कस्टडी के मामलात, आपके कई लोग यहाँ बैठे हैं जो किराए के मकान में रह रहे हैं या मालिक मकान है, आपको किराएदारी के और मालिक मकान के खुद बैठे हुए इस वक्त आपको बुनियादी चीज़ें पता है? नहीं पता, क्योंकि आपको ये बुनियादी कानून पढ़ने का, ये रूल्स पढ़ने का आपको मौका ही नहीं मिला। आप वकील के पास जाते हैं, वो भी प्रोफेशनल है, ऑनरेबल प्रोफेशनल है, ऑनरेबल के भी ऊपर मैं अभी बात करता हूँ, वो आपको अपनी राय देते हैं। लेकिन अल्लाह ताला का ये कुरान पाक में है कि मैंने इंसान को खुद गर्ज पैदा किया, तो आदमी की जो वकील भी है उसकी अपनी गर्ज भी तो है ना। क्या गर्ज है? उसको पेट लगा हुआ, वो अपने एक नया, जैसे कोई डॉक्टर बाज होकर नया किसी पेशेंट पर ट्रायल करना चाहता है, वो कहता है यार अरे मेरे ख्याल के मुताबिक है बंदा है, तो पैसे लेता है, केस बुक करता है, बुक करने के बाद वो फिर अपनी लिटिगेशन में चला। दो तीन चीज़ें जो मैं अर्ज करके, तो आई थिंक आई एम ओवर रनिंग माई टाइम, दो आई हैव नॉट इवन फिनिश्ड माई 1% ऑफ गुफ्तगू, स्टिल आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम। दूसरी मैं आपको बताऊँ जो सबसे खूबसूरत चीज़ अल्लाह ताला ने पैदा फरमाई, क्या खूबसूरत, वो है मेरे बहनों मेरे बच्चों, इक्वालिटी, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी। मैं बहुत दफ़ा ये मेरे पास जो आते हैं, मैंने पॉपुलेशन प्लानिंग या पॉपुलेशन ग्रोथ के ऊपर, मैं तो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन का नाम देता हूँ कि किसी तरह आप इस पॉपुलेशन को रोकें, क्योंकि ये बच्चा जो आज हमने लाए हैं दुनिया में, वो अल्लाह ताला की करम नवाजी उसकी मेहरबानी के साथ साथ वो हमारे एक प्रैक्टिकल एक्शन का नतीजा, वो बच्चा वो खुद ब खुद नहीं उतर आया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा पैदा नहीं हो सकते, माँ सवाई जब वो तशरीफ लाएंगे उनका जहूर होगा, क्योंकि हजरत मरियम ने कहा कि मुझे तो किसी आदमी ने हाथ नहीं लगाया, तो मेरे यहाँ कैसे बच्चा पैदा हो सकता। उनके नहीं वो होगा, और अल्हम्दुलिल्लाह बच्चा उनकी गोद में बोलना शुरू कर दिया उसने। इसी तरह हमने ये एक मासूम बच्चे को जन्म दिया है आज फॉर एग्जाम्पल, लेकिन उसके साथ क्या दे रहे हैं, वो इंडेटेड है, कर्जदार बच्चा, 1,70,000 रुपए का मकरूज, ये हम उसे क्रिएट कर रहे हैं। ये है माँ बाप जो अपनी औलाद को अपना विरसा देते हैं, उसके अगेंस्ट हम उस बच्चे को, वी आर ब्रिंगिंग हिम टू लाइफ विद इंडेटेडनेस ऑफ 1,70,000 रुपए। फिर क्या है, उसको हम एजुकेशन जो कि तरक्की की मंजिल की पहली सीढ़ी, कितने माँ बाप हैं जो प्रॉपर एजुकेशन दे सकते हैं। मैंने स्कूलों की फीस पे, मैं अपनी बिल्कुल पोजीशन एंग्रेडाइज नहीं कर रहा, चारा सिर्फ मुहावरतन इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मैंने स्कूलों की फीस पे कतरन लगा दी थी। मैं आपको बताऊँ कि मेरे जहन में क्या शुमार थे, मैं डॉक्टर साहब से पूछ लेता हूँ कि डॉक्टर साहब माशाल्लाह आप 21वें या 22वें ग्रेड के मुताबिक होंगे, यही आपका 22वें ग्रेड से ज़्यादा तो नहीं होगा, 22वें ग्रेड के एक ऑफिसर को क्या मिलता है, 2,00,000, अब तो बेहतर हो गए होंगे, 1.5 लाख 2 लाख रुपए, मैं आपकी तनख्वाह नहीं पूछ रहा। अब गौर कीजिए कि एक अफसर के पास जो CSP क्लास है, ब्यूरोक्रेट है, वो बेटा आप उसने 3 बच्चे उसके हो गए आजकल आम रात, 3 बच्चों को वो स्कूल में किसी अच्छे स्कूल में दाखिल करा दे, तो 1.25 लाख में से ये 2 लाख में से पहले तो 75,000 रुपये, उसके 25,000 रुपये पर चाइल्ड जो है वो फीस के चले गए। गौर किए कभी आपने, फिर उसका उन्होंने कोई पॉकेट मनी भी दे के जाना, फिर उसका कोई यूनिफॉर्म भी है, फिर एक्स्ट्रा कोई टूर स्कूल का भी आ गया है, ठीक है जी। तो आप मुझे बताइए कि अपने बच्चे को, ये तो हम उन लोगों की बात कर रहे हैं जो माशरे में इज्जत वाले लोग हैं, जो पढ़े लिखे भी हैं और जिनको माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इस मुल्क की वसादत से रिस्क भी अता किया कि वो अफोर्ड कर, लेकिन फिर मुझे बताइए कि जो मेडिसिन कहाँ से अफोर्ड करेंगे, जिस अस्पताल में उनसे जैली स्टंट डाल के, तो 3 लाख रुपए का एक स्टंट हो, जिसे मैंने कहा कि जी 1 लाख रुपए से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बल्कि पाकिस्तानी स्टंट बनवा के अप्रूव करा के जर्मनी से उसके ऊपर अपनी राय ले के मैं छोड़ के आया था, उसमें सिर्फ एक उसकी जो अंदर कवरिंग है, उसके अंदर लेयर है, उसके बारे में उन्होंने कहा कि जी वो हमें 15,000 का स्टंट पड़ता था। आप मुझे बताइए कि उस गरीब सिविल यानी डॉक्टर साहब अल्लाह ना करे इनके घर में किसी को तकलीफ हो जाए, तो ये अपनी तनख्वाह 2 लाख में से पहले 3 लाख या 5 लाख कहाँ से लाएंगे? क्या ये मेडिकल इंसान का राइट नहीं है, फंडामेंटल राइट नहीं है? राइट ना आप एजुकेशन उस बच्चे को मुहैया कर पा रहे हैं,
लेके आप आए हैं, आप वसीला बने हैं उसका, ना आप उसको एक अच्छी जिंदगी, सेहतमंद जिंदगी देने के लिए आ रहे हैं, जो सेकंड आपका प्रीमॉर्डियल ड्यूटी बनती है। पॉपुलेशन आप ग्रो करते चले जा रहे हैं। मैंने पॉपुलेशन के ऊपर भी मैंने बेटा एक जजमेंट दी कि इसको ग्रोथ को ख़त्म करें। इमरान खान साहब द प्राइम मिनिस्टर ऑफ दैट टाइम, वो मेरे साथ तशरीफ लाया उस सिंपोजियम में, सुप्रीम कोर्ट ने कंडक्ट किया, मैंने रूल्स बना के उनको बताया। एक मिथ थी कि जी हमने जो मजहबी हमारे अहबाब हैं वो डॉक्टर साहब इसको पसंद नहीं करते कि जी कंट्रोल किया जाए। मैंने फतावा लिए, बांग्लादेश से फतावा मिले, हमें इजिप्ट से फतावा मिले, टर्की से फतावा लिए कि इसमें पाबंदी पे कदम, किसी तरह की जो कदम नहीं है आप कर सकते। आप पता है आपके साथ क्या होने वाला? हमारे साथ ये होने वाला है कि हम 2035 में हम तकरीबन को 35 करोड़ लोग हो जाएंगे और 2050 में हम 44 करोड़ लोग हो जाएंगे। किसी ने सोचा मेरे मोहतरम कि इतनी बड़ी आबादी और रिसोर्सेस आपके डिप्लीट हो रहे हैं, जिसमें ख़ास तौर पे पानी अल्लाह ताला की नेमत और तोहफा है। ज़िंदगी के बाद सबसे बड़ा सस्टेनेंस का जो तोहफा है वो अल्लाह ताला ने पानी, और पानी मेरे दोस्तों मेरे अजीज़ों आप किसी फैक्ट्री में नहीं पैदा कर सकते। मैं आपसे शर्त लगाता हूँ कि दुनिया किसी दिन शायद इस तक पहुँच जाए कि वह खून पैदा करना मसनू कर दे, लेकिन पानी मसनू पैदा नहीं किया जा सकता। पानी का मसनू क्रिएट करके बादल तो बन सकते हैं, चाइना में उसे बारिश तो करवाई जा सकती है, लेकिन नेचुरल रिसोर्स जो है वो आपका, वो ज़मीन से निकलता है या उन दरियाओं से निकलता है, उन चश्मों से निकलता है, उस बर्फ़ से निकलता है, ये किसी फैक्ट्री में नहीं बन सकता। चाहे आप उसको 10,000 एकड़ पे वो फैक्ट्री बना लें, पानी नहीं वहाँ से मिल सकता। तो आपके रिसोर्सेज तो डिप्लीट हो रहे हैं, आबादी आपकी बढ़ रही है। मैं और किसी सियासी बात में नहीं जाना चाहता, मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये एज ए ह्यूमन बीइंग, एज पीपल लाइक अस, दोज़ वर सीनियर्स नाउ, और हमने शायद इसे ग्रो करके अलग जिंदगी और सेहत अता फरमाए, वी मस्ट प्ले अ रोल इन अ पार्ट। यू आर माई फ्यूचर। वेन आई लुक एट यू, इट्स नॉट टू बूस्ट यू पीपल, इट्स नॉट विद एन ऑब्जेक्ट टू प्लीज यू पीपल, योर पीपल। आई रियली एम ऑनेस्टली बिलीव दैट माई सन एंड माई ग्रैंड चाइल्ड आर मोर लाइक देन आई एम। मैं आज भी लेके मोबाइल पकड़ा रहता हूँ, मेरा इतफाकन मेरा नवासा भी यहाँ पे आ गया, ना आपको नहीं पता लगना। पिछले दिनों मैं इसको कहा, यार तू ऐसा कर, तू मेरे से ना तनख्वाह ले ले, तू मेरा टीचर बन जा। वो लेता ही नहीं कि नहीं नाना वैसे ही समझा दो, वो समझाता भी नहीं। तो हम तो कितने इलिटरेट लोग रह गए हैं। आप हो लिटरेट पीपल, आपको नॉलेज है, टेक्नोलॉजी का नॉलेज है, इल्म है आपको बेटा, कानून का भी नॉलेज। और आखिरी बात जो मैंने किसी उस्ताद से सीखी, एसएम जफर साहब एक दफ़ा एक तकरीर फरमा रहे थे, इसी तरह का कोई फंक्शन था लेकिन बड़ा था ऑडिटोरियम ये अलहमरा हॉल में, तो उन्होंने कहा कि जी एक अच्छा वकील बनने के लिए आपको क्या दरकार है। उन्होंने कहा कि जी तकरीर में फरमाया कि 9 out of 10 इज़ हार्ड वर्क। अल्लाह जी ये तो 9 गलत तय हुई हैं, उन 10वीं पता लगे ई पॉज फॉर अ वाइल एंड देन कि 10th too इज़ अ हार्ड वर्क। मेरे बच्चों, हार्ड वर्क विद द ऑनेस्टी ऑफ पर्पस, जिस तरह आपके वालदैन आप पे पैसा खर्च करते हैं, जिस तरह वो आपकी तरबियत करते हैं, जिस तरह वो चाहते हैं कि आप इस मुल्क में एक अच्छे शहरी के तौर पे अपनी ज़िंदगी गुजार सकें, बल्कि अपनी ज़िंदगी नहीं, अगर आप दीन को देखें और अगर आप जितने भी इस वक्त हमारे अच्छे याद रखे जाने वाले मोतबर जो गुजर गए हैं उनको देखें, तो एक चीज़ उनमें कॉमन है कि लोगों की खिदमत करने वाले बेटा आप, अपने लिए नहीं जीना, जीना है तो दूसरों के लिए जी, उनके लिए खिदमत करें, उनके लिए आपके मामलात ज़िंदगी के सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। 4 चीज़ें हैं जो रब ताला ने फरमाई। सबसे पहली बुनियादी चीज़ है फेथ, ईमान। नंबर 2 आपकी इबादत। नंबर 3 आपकी जो इखलाक है, इखलाकियात। और नंबर 4 है आपके मामलात। ये है हमारे दीन की मुकम्मल एक जो कूजे में बंद कर देने, इसको कभी तफसील के साथ पढ़े। और ये सारा कुछ जुड़ा हुआ है इंसाफ के साथ, और इंसाफ के साथ आप इंस्टिल्ड हैं आप लोग, और आपने कल को जजेस बनना है, आप उसके साथ नती इस तरह से हो गए हैं कि आप इंडिस्पेंसिबल, इनसेपरेबल हैं, आप उससे सेपरेट हो ही नहीं सकते।
तो बेटा आपने ज़िंदगी में मेरे बच्चों मेरे दोस्तों अपने आप को कानून से मरसा करना है। और मैं ये तजवीज़ बहुत करता रहा हूँ उस जमाने में भी, आज भी मेरा यही कि जी स्कूल लेवल पे नहीं तो कम से कम आपके इंटरमीडिएट लेवल, क्योंकि छोटा सा जैसे हमें ऑप्शनल फारसी का पर्चा दिया जाता था इस तरह आपको कानून, कम से कम आपको अपने हकूक का पता होना चाहिए। और लाइक जॉन मार्शल जब उसने कहा कि हु विल गेट दिस जजमेंट इम्प्लीमेंटेड ऑप्शन, तो मार्शल ने कहा कि पीपल ऑफ, इसी तरह आप हैं जो कि वी बी एबल टू गेट ए गुड जजमेंट कम आउटकम ऑफ ए प्रोसीडिंग रिफोर्म। मैं हाजिर हूँ, अगर कोई तशनगी आपके जेहन में रही है तो मैं सवाल देने के लिए, अगर इजाज़त हो तो मैं वहाँ बैठ के दे देता हूँ, अगर यहाँ पे तो मैं। थैंक यू वेरी मच, आई एम सो वेरी।